बाय मम्मा, बाय पापा। बाय मम्मा, हम हम रोज रोज आ आ रहे रहे हैं। अरे अरे, टेक ऑफ होने वाला है, जल्दी से सीट बेल्ट लगा लो। दीदी मैं तो रोज आने के लिए बहुत ही एक्साइटेड हूँ। हाँ हाँ, मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ वहाँ पे जाने के लिए। ये हम तुम वहाँ पे बहुत जाके सारी मस्ती मस्ती करेंगे। करेंगे। दीदी रोज तो पहुँचे लेते हम जाएंगे था। हम कहीं पे भी जाएंगे और वहाँ पे देख लेंगे। ओहो, बस करो, कितना पानी डालोगी? मुझे ठंड लग रही है। ना मुझे ठंड, बत्तर में तो ठंड लग रही